तो पागल है क्या? उधर जा। हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइज अब आज हम करने वाले हैं, किसी ने कमेंट किया था वो स्नेजिंग चैलेंज का। तो आज हम वो वाला गेम खेलेंगे, मज़ा आएगा। मेरी और उसकी तो पक्की दुश्मनी है, क्योंकि मेरे छींक आती नहीं है ना, इसलिए। और जो निकिता है ना, इसको धड़ाधड़ धनाधन आती रहती है। ये रही बेटा हमारी पोटली, हमारी जर्दे की पुड़िया। चलो ठीक है, निकिता से शुरुआत करेंगे इस बार। नहीं, दोनों हाथ तो दोनों एक साथ देखते हैं किसके। हाँ, दोनों एक साथ कंपटीशन है, ये देखते हैं किसके कितनी छींक आती है। हाँ, मेरे तो आने वाले हैं नहीं है, निकिता ही जीतेगी और क्या, क्योंकि मेरी छींक से दुश्मनी है, बिल्कुल ही खराब है वो। कोई दिक्कत नहीं है, पर हम करके देखेंगे। मैं जर्दा ले लेती हूँ। क्या बोला तूने? मेरा मतलब है मैं ये ले लेती हूँ पाउडर छिक वाला, चीका केसरी। चिका केसरी, वही हमारा प्यारा चिका। प्यारा तो नहीं है, ऐसी जलन लगती है गले में। आ जा रही मेरी बहन। छुप छुप के धूम्रपान लिया जा रहा है। काहे बबुआ, लेना पड़ता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज ले चल, आज ठीक है। हम खेलने वाले हैं छी छी छी, गर्मी में भी चिका केसरी चैलेंज, मतलब स्नेजिंग चैलेंज। पार्ट तो मुझे पता नहीं, उसमें देखना पड़ेगा, है ना। ए भगवान, ए भगवानी, अच्छी बोला तो आएगी आएगी। भाई तुझसे शुरू करते हैं, दोनों साथ में नहीं करेंगे भाई। नहीं नहीं, मुझे धूम्रपान लेने दे। देती मैं अपना धूम्रपान। ले पूजा लेगी, मैंने तो ले लिया। आने वाली थी, इसने साथ में चली गई बेचारी। इससे माइंड फ्रेश हो जाता है, लेकिन अभी तो गले में जला लग रही है। मेरे आए तो मैं पूजा के में भाई और मेरे आएगी तो मैं मेरे करूंगी। रुक जा, नहीं आ रही यार, अभी आएगी। आ जाना कम बगत सी। एक पॉइंट, ये एक पॉइंट होता है तो इस बार पूजा के सिर पे। रुक जा, अभी मैं बड़ा वाला छीका लाऊंगी। तू गई अब। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। उधर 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 देख। मैंने कहा ना मेरे नहीं आएगी ठीक, बस मेरी नाक में तो आग लगती रहती है। इधर तो मुकर, वहाँ पे बालकनी में चले। आ जाना। गजब बेइज्जती है। अभी जुकाम हो जीतना किसे है? शाम तक। आएगी तो रुकेगी नहीं, लेकिन नहीं आई तो फिर नहीं आई। एक पॉइंट से मैं विजेता हूँ। बढ़िया, इस गेम में तो तू ही जीतेगी। इंडिया जीत गई गाइस, वर्ल्ड कप मिल गया। ऐसे जीतेगी इंडिया, छिक छिक के। नहीं, मैच में नहीं जीती कि पागल, वो तो जीत चुकी। का दीवार साफ करके आई। आ जाना पागल, आ जा। ये तो सेगी तो नहीं आएगी। अच्छा, ये चल रही है। हाँ, वो जाना। ये तो कुछ खतरनाक से लाना पड़ेगा इस बार बंद को, जिससे जल्दी छींक आ जाए। मिर्ची नाक में से नहीं। आ जा रे। सूंघ ना उसे, तभी तो आएगी छींक। अरे सूंघी तो रही हूँ, क्या कर रही मैं? हंसना मना है। इधर नहीं, उधर पीछे पीछे बता रही क्या करने वाली थी तू। नहीं, इधर चीख, इधर चीखे ना। ये देख रहे इन लोगों के ऊपर चीख दे। आ गई। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। 2 वर्ड से विजेता। ये पूजा को
सूंघने के लकड़ ही नहीं है। तू पागल की न्यू कर मेरे नाक मुंह में दोनों में जलन लग रही थी। क्या है और न्यू खींच, हाँ यू खींच। वैसे ही आग लग रही, अब तो मुंह में भी लग रही है और नाक में भी लग रही है। पागल, हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। मेरे नहीं आ रहा, इसका मतलब नहीं है मेरे ऊपर ही सीखेगी। आजा ना। इस बार पूजा के काम में सीखना पड़ेगा। इतनी भयंकर चीखती है, नॉर्मली इतनी भयंकर चीखती है, घर वाले लड़ने लग जाते हैं। फिर ये क्या है, ऐसे चीखेगी तू? कौन बनेगा चीख पति? मेरे तो आएगी, देखो। चीख तो नहीं आ रही, आंसू आ रहे मेरे तो। तो पागल है क्या? उधर जा। वो तो अच्छा है, कुछ नहीं कहूँगा। दूर भाग। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? ये कंपटीशन कर ये नहीं करना, बता दे। क्या चल रहा है मेरे पास? करवाना है कि नहीं करवाना? नहीं तो तू यकीनी तुझे एक बार समझ में नहीं आता। चीका निकिता नहीं, चिकिता हो एक ईंट की वजह से छीका हो जाएगी। एक ईंट में निकिता नहीं, चिकिता हो जाएगी। सही में अब तो इसकी बात तो सही है। जरूरत ही नहीं है। हाय भगवान, ये देख आंसू आ रहे, छिपली आ रही। अभी मैंने नहीं पिया पानी, बचा के रखी। पूजा पता नहीं कौन सी कंपनी में बन के आई है, छीक ही नहीं आती। छीक वाला वो, अरे मैं बताऊं, सिस्टम में डाला नहीं, सूंघने के लक्षण ही नहीं। और नहीं है याद, देखिए आंसू निकल रहे जोर से। यू सूंघ, इस सूंघने के चक्कर में ना इधर आओ ना। इधर आ रही हूँ पागल। अब तू इधर रहने दे, मैंने क्या बिगाड़ा? ठीक है तो नहीं पागल यार। इसने चैलेंज में ना वो बॉक्सिंग चैलेंज आ गया। तो मैं तो ठीक है बता। बेचारी वाह पूजा, लेकिन मैं जीत चुकी इसकी। बहुत तेज हो रहा है। एक ही आई है अभी तक। अब नहीं करूँ यार मैं इसको। आजा मैदान में। ऐसे करो। हे भगवान, अच्छा गए का दुख है हमें जो हम इतना रो रहे। एक छींक आई पूजा के, बस मात्र एक छींक। वैसे मेरे आ चुकी होगी 8 तो आगे हो गया आराम से। 8 तो नहीं आई, 4 आई है। ओहो 4 ही आई है तो 8 तो आ गई। 8 आई है, 8 आई है। बहुत सारे आई, कितनी छींक दी। वाह पलटवार। अरे यहाँ पर लग रहा। अच्छा इधर आजा, तुझे कौन बनेगा अच्छी का पत्ती चैलेंज। उठना यार, तो दिख नहीं रही। उठना, अरे जो उठना। बोले 3 है। भगवान जाने इस बार कैसे आ गई। और बहुत तेज जलन लग रही। जल्दी आ जा। मुझे लगता है दर्शकों हमें नहीं आने वाली छींक। पूजा ने पलटवार में किया कमाल। आने वाली है छींक। अब तू जा।
4 हो गए, 4 फिर भी कम है पूजा की चीजें। 4 हो गए, मेरे 8 गिनूंगी मैं उसमें। मैं और आएगी कुछ नहीं, अब देखना और आएगी। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाए। मेरे नहीं आ रही, अब मेरी आएगी ना तो घोषित किया जाएगा। क्या घोषित किया जाएगा? हमें मिलेगी 1 चम्मच मिर्ची। इसमें टॉफी का कुछ वो नहीं है गाइस, जैसे ये तो हर बार टॉफी तुम्हें क्या नल्ले बल्ले जगमग लेके तुम परेशानी हुई। शायद मुझे लगता है मेरे भी आएगी घूमने। हम थोड़ा सा घूम लेते हैं। ओह सामने निकल रहा है चांदनी में से आया मतलब थोड़ा सा सूरज कहां पे क्या भी करना ठीक को ढूंढने जा रहे हैं। ऊपर से देखिए शायद भग गई नहीं आ रही थी, कब खांसी हो रही नहीं आ रही, नहीं आएगी तो ये खेल समाप्त होता है। ये लो भाई हो गया चैलेंज, तो स्नीजिंग चैलेंज इतने में इतना ही मिलेगा। ठीक इस बार आई है, इस बार आई, लेकिन एक बार तो बस एक बार ही आई और एक बार भी नहीं आई। तो गाइस चैलेंज पूरा हुआ। अब होली वाले वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अब तो गाइस ये चैलेंज तो हुआ कंप्लीट। अब होली वाला व्लॉग आएगा, देखते हैं क्या करेंगे होली में। पिछली बार तो हमने देखा होगा तो आपने स्विमिंग पूल बनाया था छत पे, लेकिन इस बार वो शायद ना बने या बना भी सकते हैं, देखते क्या होगा। तो गाइस आई होप आपका चैलेंज अच्छा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए राधे राधे, जय श्री राम।